شرکوان نامه از وزخول لولای بیتنیس خدمت سمز خیزر تفصیل زان نبرو ازن خاص خاص خبران پیٹ اخ نظر چھاترو کشتوار سمز ملیٹنٹن تا سیکیورٹی فورسز درمیان جھڑپ بڑس پیمانس پیٹ تلاشی کاروائی جیل مشہور سماجی تو ماحولیاتی کارکن سونم وانگچوک سہتی ہیت رہا مرکزی حکومت کورک میمورنڈم پیش جلد سپدے کت بات ہند دور شروع دروس ملک سان جموں کشیر مز تے نوراتری ہند تہوار عقیدت و احترام سان مناونے یوان مندرن مز عقیدت مندن ہند رش جموں کشیر ہند خوشحالی خاطر خصوصی دعا شمالی کشیر ہندواری کدل ٹریفک کے آمد رفت خطر لگاتار بند مقامی لوکن ہند انتظامیہ پہ لاپرواہی ہند الزام 10 اکتوبر پتی کدل ٹریفک خطر کرنا بحال تو پیش خبرن تفصیل خطہ چناب کشتوار چھاترو علاقہ من شاہ سیکیورٹی فورسن تو ملیٹنٹن درمیان جڑپ سپز مز ونش اوان زی جڑپ سپز تم وز شروع یل سیکیورٹی فورسز علاقہ مز ملیٹنٹ موجودگی حوالہ خاص اطلاع موصول سپز یم پت سیکیورٹی فورسز طرف پور علاقہ گیرس مز نیناو اہ دوران یت تہ رابطہ ملیٹنٹن ست سپود تت دنوئی طرف مختصر گولن ہند تبادل تہ سپودمت یت مز اخ ایس پی او معمولی زخمی ون یوان یل زن اخری اطلاع واتنس تام تلاشی کاروائی بڑس پیمانس پیٹ جاری اس کشتوار پیٹ چھ گلستان نیوز نمائندہ اجے شان مزید تفصیل فراہم کرن کشتوار کے چھاتر نیتگام میں پھر سے گولی باری کے بعد وہاں پر تازہ سرچ آپریشن جو ہے وہ اس کو تیز کر دیا گیا ہے حالانکہ اس دوران ایک ایس پی او کے زخمی ہونے کی خبر ہے لیکن جو آفیشلی ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ سیکورٹی فورسز کی وہاں پر پہلے سے موجودگی تھی اور سرچ آپریشن وہاں پر لمبے عرصے سے چل رہا تھا ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ نیتگام میں پہلے 2 فوجی جوان شہید ہو گئے تھے جس کے بعد وہاں پر جو سرچ آپریشن چلا اس دوران پھر آتنکیوں اور سرکشا بلوں کے بیچ مٹ بھیڑ ہوئی تھی لیکن کوئی نقصان سامنے نہیں آیا تھا لیکن آج صبح بتایا جا رہا ہے کچھ راؤنڈ فائر وہاں پر ہوئے جس میں ایک ایس پی او کو ہلکی چوٹ آئی ہے لیکن سرکشا بلوں نے بتایا جا رہا ہے کہ پورے علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور ایک بڑے پیمانے پر وہاں پر سرچ آپریشن چل رہا ہے جو آفیشر سے ہماری بات ہوئی ہے ان کا کہنا تھا کہ پہلے سے ہی وہاں پر سرکشا بلوں کا گھیرا بنا ہوا ہے کیونکہ آتنکیوں کی موجودگی کی خبر وہاں پر تھی اور پورے علاقے میں سرچ آپریشن چل رہا تھا اسی گھیرے کو اور مزید بڑھایا گیا ہے اور کشتوار سے بھی سینئر آفیسرس جو ایکسٹرا فورسز کے ساتھ وہاں پر پہنچ گئے ہیں لیکن کوئی بھی کانٹیکٹ ابھی تازہ کانٹیکٹ ملٹنس کے ساتھ نہیں ہوئی صبح جو فائر سنے گئے تھے وہی صبح فائر ہوئی ہے اس کے بعد کوئی فائرنگ وہاں پر نہیں ہوئی ایسا ہمیں بتایا جا رہا ہے مزید وہاں پر فورسز کی اسٹرینتھ بڑھائی گئی ہے لیکن ابھی تک جو تازہ خبریں ہیں کوئی کانٹیکٹ تازہ جو ہے ملٹنس کے ساتھ نہیں ہوا لیکن جو سرچ آپریشن ہے پورے علاقے میں تیزی سے چل رہا ہے اجے شان گلستان نیوز کشتوار مشہور سماجی تو ماحولیاتی کارکن سونم وانگچوک یدوائی پنن حامی ہیت سنگھو بارڈرس پیٹ دلی پولیس طرف پیدل مارچس دوران گرفتار اس کرنا آمت تاہم تم آز صبح ستی ہیت رہا کرنا آمت یم پتہ تمو راج گھاٹس پیٹ گاندھی جی خراج عقیدت پیش کرت لداخ کن واپس پیش قدمی کر یپر مرکزی حکومت اک میمورنڈم تے پیش کرنا آمت یت مز لداخ کن معاملن ہند ذکر کرنا آمت امکان ین والن دہن اندر سپد حکومت ست مذاکرات بے شروع ریزالوینگ لداخ 4-پوائنٹ ایجنڈا آف اسٹیٹ ہڈ اینڈ 6 شیڈیول ہیز بین سلو اینڈ سٹال فار دا لاسٹ فیو منتھس وی اپیل ٹو دا گورنمنٹ ہم 150 سے بھی ادھک پد یاتری لے سے دلی تک پہنچے جس میں لے اور کارگل دونوں کے بڑے بوڑھے مہیلائیں بہت سے لوگ تھے دلی پہنچنے پر ہمیں تھوڑی دقتیں ہو تو ہوئیں کیونکہ ڈیٹینشن ہوا مگر جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے اس سے ہماری جو سندیش ہے پریاورن کے سنرکشن کا وہ
और ज्यादा देश भर तक फैला, इसके लिए हम बहुत खुश हैं। तो इन्होंने जो हमें सिखाया, अगर उस पे चलें तो लद्दाख और हिमालय का पर्यावरण जो बिगड़ रहा है वो शायद ना बिगड़े, क्योंकि जब आप दिल्ली में या बंबई में, बेंगलोर में, पेरिस, लंदन में बिजली का जाया करते हैं, ज्यादतियां करते हैं, तो हमारे पहाड़ों से नदियां, घाटियां डूब जाती हैं, चरागें बिजली घर के लिए दे दिए जाते हैं, लोग विस्थापित होते हैं। तो इसलिए लिव सिंपली सो अदर्स में सिंपली लिव का जो संदेश है वो हमें याद करने की जरूरत है। और जो बापू ने कहा था, देयर इज एनफ फॉर एवरीवन्स नीड बट नॉट एनफ फॉर एवरीवन्स ग्रीड, सबकी जरूरतों के लिए इस धरती पर काफी है मगर सबकी ज्यादतियों के लिए, ऐश और अयाशी के लिए काफी नहीं है। तो इसलिए जी तो हमने सरकार से ये मेमोरेंडम दिया है कि लद्दाख को वो ऐसे संवैधानिक प्रावधानों में संरक्षित करें जिससे कि हिमालय संरक्षित रहे। तो लद्दाख के केस में छठवां शेड्यूल है संविधान का, ऐसा प्रावधान जो कि जनजातीय स्थानीय लोगों को लद्दाख के प्रबंधन का, गवर्नेंस का जिम्मेदारी दे। दुरुस्त मुल्क सी जम्मू कशीर मं आज हिंदू बरदरी हंद लुख नवरात्रि हूं त्यौहार मजहबी अकीदत एहतराम तो जोश जज्ब सान मनावान। अक्सर मंदिर मं आज अकीदत मंदन हूं खास रश वन खसूसी पूजा पाठस मं शिरकत करान। शुमाली कशीर वारमुलस मं हिंदू बरदरी तरफ नवरात्रि हूं त्यौहार अकीदत एहतराम सान मनान ये आज मंदिर मं अकीदत मंदन हूं रश वन आव अत मौक पे अकीदत मंदो तरफ अमन भाई चार तो खुशहाली खतर खास दुआ मंगना आमद। ये मतलब नवरात्रे हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं, हम इसमें मतलब पूजा वगैरह करते हैं। आप जैसे देख सकते हैं कि हमने आज ही हवन किया है, या इस देवी को, पहली देवी शैलपुत्री हैं, इनको सब मानते हैं और ऑल ओवर इंडिया में नवरात्रे बहुत अच्छे से मनाए जाते हैं। हाँ बिल्कुल आते हैं, अभी हाल ही में ही अभी बहुत यहाँ से कुपवाड़ा से, गांदरबल से लोग आकर के यहाँ पर गए। नॉर्मली मतलब जैसे कि इसमें हम फास्ट रखते हैं और मतलब देवी को इन्वोक करते हैं, ठीक है, उनको मींस उनसे अपने हेल्थ के लिए, प्रोस्पेरिटी के लिए उनसे मांगते हैं हर चीज़। नहीं, उनका तरफ से बहुत अच्छा कॉर्पोरेशन है। ये 9 डेज तक रहेगी यहाँ पे। बस यही मांगना चाहूँगी कि ये नवरात्रे सबके लिए खुशहाल बनकर आए और मंगलमय हो, और मतलब सब माता की अच्छे से पूजा करें, दिल लगा कर की करें। बिल्कुल बहुत सुधार है, पहले से बहुत सुधार है यहाँ पर। अब ऐसा पहले जैसा माहौल नहीं है, अब तो यहाँ पर लोग आते जाते भी हैं, पहले नहीं आते जाते थे यहाँ पर। हाँ बिल्कुल आते हैं, हम इनवाइट करते तो बिल्कुल आते हैं। ये शारदीय नवरात्र का पहला दिन है, माँ शैलपुत्री का होता है और हम यहाँ पंडित कॉलोनी शेखपुरा बड़गाम से आए हैं। तो आज पहला नवरात्रा है, हम अपने पूरी फैमिली के साथ आए हैं और उम्मीद करते हैं कि जितने भी सारे भक्तजन हैं वो यहाँ माता के दर्शन के लिए ज़रूर आए। हाँ कोशिश तो रहती है बट काफ़ी टाइम के बाद आज हम आए। माहौल बहुत अच्छा है, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब वी आर हियर फ्रॉम लास्ट 13 ईयर्स एंड इट इज़ वेरी गुड हेयर, कोई दिक्कत नहीं है। तो बाकी मैं सबसे गुजारिश करती हूँ जो भी ये इस चैनल के माध्यम से देख रहे हैं, मैं ये सबसे उम्मीद करती हूँ कि हर किसी को अपने घर वापस आना चाहिए। हाँ पूजा पाठ तो सुबह से ही चली आ रही है और कुछ यहाँ पे हवन वगैरह भी हो रखा है और हम लोग भी आए हैं, तो क्योंकि पहला दिन है नवरात्रि का तो इसके लिए हम माता से यही उम्मीद करते हैं, माता से यही प्रार्थना करते हैं कि आने वाला वक्त जो है हमारे कश्मीर के लिए। ये पर सरहद ज़िल पुंछ मं आज नवरात्रि हूं त्यौहार मनान ये कालिका मंदिर मं लुख खसूसी पूजा पाठ करान। माल अकीदत मंदो खुशी बवान तम से प्रेथ वरी ये त्यौहार जोश खरोश सान मनावान।
कालिका माता का मंदिर जो सिटी में है, ये बहुत प्राचीन मंदिर है, बहुत सदियों से ये मंदिर है, बहुत पुराना मंदिर है। इस मंदिर की बहुत मान्यता है और यहाँ पे दूर दूर से संगत आती है, राजौरी, पुंछ, राजौरी, सुंदरबनी, निशारा, कालाकोट से, और इस मंदिर में जो भी भगत आते हैं माँ उनकी मन की मुरादें पूरी करती है। और ये नवरात्रों में खास करके यहाँ पे इस मंदिर की बहुत मान्यता है। लोग सुबह सुबह आते हैं, सुबह 4 बजे से यहाँ पे लाइनें लगना शुरू हो जाती हैं और लोग अपने मन की मुरादें इस मंदिर से पाते हैं। और मैं सभी भक्तजनों से यही प्रार्थना करता हूँ कि वो भी इस मंदिर में आएं और इस माँ काली के मंदिर से आके अपनी मन की मुरादें पाएं। जय माता दी। कालिका मंदिर पूंछ कमेटी की ओर से सभी पूंछ देश निवासियों को नवरात्रों के उपलक्ष्य हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ। और जैसे कि मंदिर में कपाट सुबह के 4:30 बजे खुल गए थे, उसके बाद भक्तों को तांता जो है निरंतर चलता आ रहा है। दौरान जिलतर के कमिश्नर अनंतनाग डॉक्टर फखरुद्दीन हामिद सिंह तरफ जिसमानी तौर मौजूद नफरन मज हथ व्हील चेयर तकसीम करना आई। अत मौक पे फखरुद्दीन हामिद सिंह तरफ वन आमुत इंतजामिया कोशिश जिसमानी तौर मौजूद नफरन गह सहूलत फराम करनी इन युत नुन कस्म मुश्किल वतरन पेन। मुझे लगता है कोई भी लफ्ज उसको बयान नहीं कर सकता, जितनी भी हम उसकी तारीफ करें कम है। इंतज़ामिया का यही हमेशा प्रयास रहती है, कोशिश रहती है कि हम उनके साथ शाना बशाना चल के आगे और कर रहे कि जो प्रॉपर रिहेबिलिटेशन है, न सिर्फ एड देने की बात हो, प्रोस्थेटिक एड की बात हो, व्हील चेयर की बात हो, बल्कि प्रॉपर रिहेबिलिटेशन, फिजियोथेरेपी, कॉग्निटिव एबिलिटीज, उन सब की तरफ जो काम हो रहा है उसमें हम साथ साथ चल रहे हैं। इसके साथ साथ जो हमारी ज़िला लेवल पे जो कमेटियां बनी है इनके भी ये मेंबर है। हमने 3 अक्टूबर को हायर सेकेंडरी स्कूल बिजबिहारा में एक प्रोग्राम मुनक़द किया जिसमें हमने 100 व्हील चेयर आज डिस्ट्रीब्यूट किए। ये जो व्हील चेयर है ये एक पोर्टेबल व्हील चेयर है जिसको मुस्लिम एड ऑस्ट्रेलिया ने हमें फंड किया है और हमने इसमें एक ये रखा है, पॉइंट रखा है कि हम डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में एक भी बच्चे को जिसको व्हीलचेयर की ज़रूरत होगी उसको व्हीलचेयर के बिना नहीं रखेंगे। आज डीसी साहब ने जो यहाँ पे इस इनिशिएटिव का इनॉग्रेशन किया तो हमने पहले कोशिश की उन बच्चों को जो घरों में मैसूर होते हैं, जिनको पेरेंट्स बाहर नहीं निकाल सकते हैं, जिनको बाथरूम जाने में प्रॉब्लम आती थी, तो उनके लिए हमने पहले व्हीलचेयर दे दी। और इसमें जो करीबन 60 बच्चे हैं और 40 नौजवान लड़के लड़कियां हैं जो स्कूल जाने के लिए। शुमाली कशीर हंदवार के रोजमर लोगों से शिकायत बवान उनमें जे हंदवरिस कुपवरिस तो सोपरस से रलावन वाल अहम कदल छ ट्रैफिक च नकलो हरकत खतर बंद थावन आमुत यमकिन लोग मुश्किल मज हन च आमद तिमो उन जे दवाई कदल च हालत खस्ता हाल छ सपज मज ताम छ यमिच मरम्मत करने यवान यमकिन लोग तशवीश मज हन च आमद यपर से इंतजाम के जिम्मेदारो यकीन दहनी करम 10 अक्टूबर ताम यह कदल मरम्मत मुकम्मल कर ट्रैफिक खतर बहाल कर। चूंकि नुकसान अजुक नुकसान आज ब्रो सहलब आव तम दौर अत नुकसान चूंकि तम सा तम सा आया योर यह सहलब लूकन लूक वुन खतर पार्लियामेंट सबक पार्लियामेंट मेम्बर सबक वजीर आला तम त्रक कदल पे मगर तम सा अनसेफ उस बहु दपा पत् कह गो यह सेफ पत् त्रोक यम पे ट्रैफिक आज गई जो रेत पकान पे जो ये ब्रिज का मामला है यहाँ कहीं ना कहीं जो एडमिनिस्ट्रेशन या डिपार्टमेंट का मामला है ये गफलत शहरी का मामला है क्योंकि ये पुल जो है ये एक हमारे इस तहसील के एक शहर के मानद है क्योंकि आप देख लीजिए अगर इस वक्त बर वक्त इस पर काम अगर डिपार्टमेंट ने किया होता तो इस वक्त हमारा जो एजुकेशन सेक्टर है जो बच्चे बाकी देहातों से हंदवारा पहुंचते हैं उनके लिए मुसीबतें खड़ी हो गई है, जो पेशेंट हैं उनके लिए दिक्कतें खड़ी हो गई है, जो कारोबारी लोग हैं वो परेशान है इस टाइम, यानी कि हर तरफ से आम लोग पिसा जा रहा है। मैं यही कहना चाह रहा हूं कहीं ना कहीं जहां पे ये गफलत शहरी हुई है ये संजीदा है, इसको पहले ही डिपार्टमेंट को इस पर काम करना चाहिए। तो इस वक्त एजुकेशन सेक्टर हो या हेल्थ सेक्टर हो या कारोबारी सेक्टर हो वो इस वक्त डिफंग हुआ है लापरवाही की वजह से,
मैं चाहता हूँ कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन हो या गवर्नर इंतजामिया हो, वो इस पर रात दिन काम करें और कुछ दिनों में इसको मुकम्मल करें, ताकि हमारे बच्चों का, हमारे जो बीमार लोग हैं उनको ये सहूलियत पहुँचे, जो कारोबारी लोग हैं उनको सहूलियत पहुँचे। इस ब्रिज की वजह से हल्के चौगुल दोनों या बाकी जो इलाके जो जुड़ते हैं सोपोर से गाड़ियाँ आती है, टेढ़े रास्ते से यहाँ आना पड़ता है। दूसरी बात है कि स्कूल बच्चों के लिए भी परेशानी बनती है, क्योंकि चौगुल की डबल किराया इस वक्त मैजिक वाले ले रहे हैं। और साथ ही ये तो मेन है हंदवारे के साथ, इसकी शाहराह मिली हुई है इस पुल से, इसलिए हम तमाम एडमिनिस्ट्रेशन DC कुपवाड़ा, ADC हंदवारा, तहसील सबों से बोल रहे हैं कि ये प्रायोरिटी बेस पे जल्दी से जल्दी खुल जाए। ताकि जम्मू कश्मीर यूटी किसान वेलफेयर कमेटी तरफ आया जनूबी कश्मीर त्रालस में प्रेस कॉन्फ्रेंस सन्स कर दौरान कमेटी हंद तर्जुमान बुरहान अहमद रैना सिंद तरफ वन आमुत कमेटी ज़मींदारन हिंद फलाह बहबूद बापत कम करान तमो वो जम्मू कश्मीर किसान मुख्तलिफ मुश्किल मज हम ताहम इंतजाम इन कह जो दिवान तमो इंतजाम पे जोर दिसान मुश्किल दूर करने हवाल संजीद कदम तुलने यन कशकारन तरक्की यकीनी बनाने ये उसका मुआवजा देखता है वो उतना नहीं होता कि एक घर पूरा चल सके, खुशी का एक संसार बस सके। इसी संकल्प को आगे लेकर हम एक कम्युनिटी बना रहे हैं, जेके किसान कम्युनिटी, जिसमें हर कोई जुड़े और इसके साथ रहे। अभी हमारे साथ कम से कम 7,000 लंबरदारों ने रजिस्ट्रेशन की है और हम खुले दिल से तायुन करते हैं कि बाकियों का कि हमारे साथ जुड़े, अपनी रजिस्ट्रेशन करें और इस कम्युनिटी का हिस्सा बने, ताकि हर छोटे मसाइल पे बात हो और हर कोई पॉलिसी जो बेनिफिशियल हो, जिसका भी आपको फ़ायदा मिले वो आप वक्फ पत्ते खबर नामस मज तुद दुबारा खैर मकदम सुरनकूट में आवाज एक निजी स्कूल तरफ मिलाद प्रोग्राम हवाल पीस रैली हन सन्ज कर तलब इलमो तो स्कूल क्यो मुंतजमीनों शिरकत कर अत मौक पे जिम्मेदारों तरफ वन आमुत रैली हन मकसद माशरस मज अमन पैगाम फैलान तमो वो जुकन पे पानवन भाईचार पोछर दिन समाज तरक्की यकीनी बनाने ये हमारा सुरंगोट यासीन इंग्लिश स्कूल का अंडर सुरंगोट जोन में जितना भी हमारा स्कूल चल रहा है उसका अंडर जो भी बच्चा सब मिलकर मिलाद नबी का रिलेटेड आज पीस रैली कंडक्ट कर रहे हैं। इसमें से यही मकसद है जो लोगों का आजकल का जो बच्चों से जो पीस का क्या अहमियत है, आजकल जो पीस का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो भी टीचिंग कैसे है, जो क्या उन्होंने लोगों को पढ़ाया है, वो बच्चा अपना हिसाब से जो लोगों को सामने जो शो कर रहे, इसका मेन मकसद है। आज का दुनिया में आजकल जो मॉडर्न सोसाइटी में पीस को कायम करना है, यही है इनका मैसेज। उसी मैसेज लेके यासीन इंग्लिश स्कूल सुरंगोट जोन का अंडर ये पीस रैली कंडक्ट कर रहे हैं। हर साल की तरह इस साल भी यासीन इंग्लिश स्कूल जो रजानगर सुरनकोट में है, तो ये हर साल मिलादुन्नबी सल्लम की रैली पेट्रोल पंप से लेकर के बस स्टैंड तक ये मिलादुन्नबी की रैली होती है। इसमें यही उम्मत मुस्लिमा को बताया जाता है कि छोटे छोटे बच्चे भी सरकारे दो आलम सल्लम की मिलाद की खुशियां मनाते हैं, और नबी पाक सल्लम के वसीले से हमें ये दोनों जहां मिले हैं, तो उसी नबी पाक सल्लम की मिलाद की खुशी मनाते हुए ये यासीन इंग्लिश स्कूल रजा नगर जो सुरनकोट में है, वो बच्चों के साथ वहाँ से स्टाफ के साथ हम वहाँ से चले और यहाँ तक ये बच्चों के साथ रैली लेकर आए। महकमा वाइल्ड लाइफ तरफ आवाज शिकार गाह त्रालस में एक तकरीब हन सन्ज कर दौरान तलब इलमन दरमियान वाइल्ड लाइफ तहफुज़ हवाल पेंटिंग हन मुकाबले तर आव अत दौरान ये इको पार्क साफ सफाई तर आए तत् लुकन पे जोर दिन आमुत तम ग जंगलात बचाव तो माहौल साफ पाक थविन यु त्राल कस्ब खूबसूरती यकीनी बनाने ये जो आज का ही प्रोग्राम है ये वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन डिपार्टमेंट ने किया है, जो
इन्होंने यहाँ पर एक पेंटिंग कंपटीशन ऑर्गेनाइज करवाया है। इसमें क्या है कि हमें दिखाना है कि हम कैसे वाइल्ड लाइफ को बचा सकते हैं बाय ह्यूमन एग्जिस्टेंस और एनिमल एग्जिस्टेंस को एग्जिस्टेंस हम दिखा सकते हैं एक सस्टेनेबल वे में, एक ऐसे तरीके से कि हमें एनिमल्स भी सेफ रहे, ह्यूमंस भी सेफ रहे। जो आज का ये प्रोग्राम है, हम बहुत ज़्यादा थैंकफुल है जो वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट है इन्होंने किया है, बिकॉज ये आजकल की बहुत ज़्यादा नीड है कि हमें वाइल्ड लाइफ को बचाना चाहिए, क्योंकि हम देख रखते हैं कि आज बहुत ज़्यादा हंटिंग पोचिंग होती है और ये मतलब हमारे बायोडाइवर्सिटी में भी बहुत ज़्यादा चेंज आ रहे हैं। और तो हमारे सेव करना है हम अपने बायोडाइवर्सिटी को, इकोसिस्टम को, तो हमें ये एज इंडिविजुअल्स हमें लेना चाहिए, और हम यूथ है तो हमारे पे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम ये वाली चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करें। और आज हम इधर सारे जमा हुए हैं क्योंकि आज वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है जिसके रिलेटेड पहले तो हमने इधर सफाई की, क्योंकि हमने इधर वाइल्ड लाइफ प्रोग्राम, वाइल्ड लाइफ एनिमल्स वगैरह जो हैं जो ख़त्म हो रहे हैं दिन बाय दिन, उनको कंजर्व करने की ट्राई करनी है। डैट्स वाई हमने इधर सफाई की, क्योंकि सबसे पहले फॉरेस्ट अगर हम बचाएंगे तो इसके रिलेटेड एनिमल्स खुद ही बचने स्टार्ट होंगे। उसके बाद इधर एक पेंटिंग कंपटीशन है जिसकी थीम है हम वाइल्ड लाइफ को कैसे कंजर्व करें, कैसे हम अपनी ह्यूमन एक्टिविटीज़ जो हम करते हैं जिस वजह से हमारे नेचर को काफ़ी हद तक नुकसान पहुँचता है उससे बचाएँ, और अपने नेचर को इस हद तक सुधारें कि हम पे एक ऐसा दिन ना बने कि हमारा ही अंत हमारी वजह से आ जाए। डैट्स वाई तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करनी है अपने नेचर को बचाने की, बहुत कम ट्री काटने की। अगर हम एक ट्री काटेंगे तो उसके बदले हमें 10 ट्री या 5 ट्री लगाने की कोशिश करनी चाहिए, एक बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि अगर ये बैलेंस नहीं रहा हमारे बीच में तो एक दिन ऐसा आएगा हम इंसान अपने आप को खुद ही ख़त्म करेंगे। डैट्स वाई आज का दिन वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने बच्चों के जहन में ये बात डालने के लिए इधर हम सबको बुलाया, बहुत सारे स्कूल आए हैं। डैट्स वाई कि हमारे दिमाग में ये बात है कि हम फॉरेस्ट को बचाएं, मगर क्यों बचाएं, हमारे लिए फॉरेस्ट क्यों? मेरे झाल अवंतीपोरस मज आवाज सी आर पी एफ तरफ पुलवामा टाइकंडो चैम्पियनशिप संस्करण यहाँ मज कह खिलाड़ियों हिस्स नियो अत मौक पे खिलाड़ियों तरफ पे टैलेंट मुजाहर करना आव त मार्शल आर्ट अहमियत खिलाड़ हिंदिस डिसिप्लिनस पे खास जोर दिन आमुत जन अत मौक पे खिलाड़ियों तरफ यथ प्रोग्राम मुनद कर पे इंतजामियो शुक्रिया अदा करना आव। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शाह फैसल अली है। पहले मैं शुक्रिया करना चाहूँगा कमांडेंट ऑफिसर 130 बटालियन श्री राजीव यादव सर, देन ऑल द सीआरपीएफ टीम एंड ऑल द ऑफिशियल्स ऑफ टाइकोंडो एसोसिएशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड टाइकोंडो एसोसिएशन ऑफ डिस्ट्रिक्ट पुलवामा। आज जो है हमारा डिस्ट्रिक्ट पुलवामा टाइकोंडो चैम्पियनशिप का आगाज़ हुआ है, जिसमें 150 बच्चों का पार्टिसिपेशन है फ्रॉम डिफरेंट एरियाज ऑफ डिस्ट्रिक्ट पुलवामा। इसमें जो हमारे हैं हर एज कैटेगरी के बच्चे जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कैडेट, सब जूनियर, जूनियर और सीनियर, मिक्स बॉयज़ एंड गर्ल्स जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसमें जो है हमारा सहयोग 130 बटालियन सीआरपीएफ ने किया, जैसे हर साल 130 बटालियन जो है हमारा हेल्पिंग हैंड बनता है, इस साल भी वैसी हेल्पिंग हैंड बना है और एक बेस्ट प्लेटफॉर्म दिया है टू द यूथ ऑफ पुलवामा, टू द टाइकोंडो एथलीट्स ऑफ पुलवामा। टाइकोंडो एक ओलंपिक गेम है जिसको जो 2000 साल पहले जो है फाउंड किया गया है कोरिया में, जो अभी मोस्ट प्लेड स्पोर्ट जो है फुटबॉल के बाद मोस्ट प्लेड स्पोर्ट इन द वर्ल्ड है और एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है स्टूडेंट्स के लिए, जो कि रिकॉग्नाइज्ड स्पोर्ट है फ्रॉम द जेएंडके स्पोर्ट्स काउंसिल एंड मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स से, जिसमें बच्चों को आगे जाके बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। जो भी बच्चा अपना स्पोर्ट्स में करियर बनाना चाहता है, ओलंपिक से आना चाहता है, उस नाजरीन कोशिश खबर नाम होती है सयान 9 बजे सब बे मुलाकात, फिलहाल दी इजाज़त, खुदा सवाल।